यह चालक बिल्ली चूहा के पास एक लोहा को फेंक देती है। तभी चूहा उसे लोहा को भोजन समझकर खा जाता है। परंतु शैतान बिल्ली का आइडिया सक्सेस हो जाता है, लेकिन बिल्ली चुंबक की मदद से उसे चूहा को अपने पास खींच लेती है। फिर वहाँ पर तुरंत दूसरी बिल्ली आ जाती है, परंतु शैतान बिल्ली उसे चूहा को काटने वाली थी। तभी चूहा ने दूसरी बिल्ली की पूंछ को रख देता है, लेकिन चूहा भी बिल्ली से कम नहीं है, वह भी करंट को लगा देता है। लेकिन बिल्ली को चोट लगने से बिल्ली का बुरा हाल हो जाता है। तभी बिल्ली चूहा का मकान के अंदर वायरस को छोड़ता है, लेकिन चूहा भी बिल्ली का चालाकी में बाप था, वह भी मार्क्स को लगाकर निकल जाता है, बिल्ली को पागल बनाकर चला जाता है। फिर बिल्ली बोली, चूहा वहां पर है। चूहा मुंह बनाकर वहां से भाग जाता है। लाइक और कमेंट करें।